दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल मेडिसिन इन्फॉर्मेशन पर। आज की स्टूडियो में हम बात करते हैं रेसिपी फ्रेश डी सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के बारे में। तो संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें और पहली बार विजिट किए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो बात करते हैं रेसिपी फ्रेश डी कैप्सूल के बारे में। रेसिपी फ्रेश डी कैप्सूल एक स्मार्ट लेबोरेटरीज फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, जो कि एक लोकल कंपनी है जो बहुत ही सारे जेनरिक और सस्ते दाम में प्रोडक्ट अवेलेबल करती है मार्केट में। इसके एमआरपी की बात करते हैं, इसकी एमआरपी 50 रुपये की समथिंग आती है 50। अब हम इसके यूज के बारे में बात करते हैं तो इसमें हम रेसिपी फ्रेश डी में फिनाइल फेरिन 5 mg प्लस क्लोरफेनामिन मेलेट 2 mg प्लस डेक्सोमेथापेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg तक अवेलेबल होता है, जो कि एक कॉम्बिनेशन कैप्सूल होता है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यह चीखने, नाक बहने, आँखों में पानी निकलने और गले की जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। यह बंद नाक या जकड़न से भी राहत दिलाता है। इसका नॉर्मल डोज दिन में 2 बार होता है, जो कि कैप्सूल फॉर्म में आता है, जो डायरेक्टली निकलने का होता है। ये एक डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन द्वारा लिखा गया प्रोडक्ट होता है, जिसे आप विदाउट प्रिस्क्रिप्शन के बिना भी ले सकते हो। अगर आपको ज़्यादा खांसी है तो इसका आप यूज 3 टाइम भी ले सकते हो। अगर और इसके साथ में एक एंटीबायोटिक एजिथ्रोमाइसिन ड्रग भी ले सकते हो, जो कि आपको जल्दी सर्दी खांसी से राहत दे। और रेसिपी फ्रेश डी के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है, जैसे कि सिर चकराना, भूख न लगना, डायरिया, पेट में गैस बनना, चक्कर आना आदि। रेसिपी फ्रेश डी को आप बच्चों को ना दें, अगर दे तो आदि कैप्सूल, वो भी डॉक्टर की जानकारी के अनुसार, क्योंकि इसमें ज़्यादा ड्रग अवेलेबल होते हैं जो कि बच्चों को एक एनआरएक्स का काम कर सकते हैं, ताकि उन्हें नींद आने की ज़्यादा संभावना होती है, इसलिए बच्चों को ये ना दें। रेसिपी फ्रेश डी के बारे में कुछ भी डाउट हो तो हमारी कमेंट सेक्शन में बता दें। रेसिपी फ्रेश डी कैप्सूल के बारे में कुछ भी वीडियो के बारे में कुछ भी डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में बता दें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। थैंक यू फॉर माय वॉचिंग वीडियो। थैंक यू दोस्तों।